Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. We are back again with the Hindu analysis for 27th of August 2019. And this news discussion shuru kare. Usse pehle aap logon ke liye kuch questions hain. So first question is, which of the following process concludes the enactment of the budget? Your options are A, passing of the finance bill, B, passing of the appropriation bill, C, voting on demands for grants, ya fir D, vote on account. Second question is, question of disqualification of member of state legislative assembly for matters other than those in the 10th schedule is decided by A, speaker of the legislative assembly, B, governor, C, high court, ya fir D, state election commission. Third question is, the term 9-line is related to line used by China to demarcate its claim in South China Sea, A, line which depicts the extent of a solar storm, C, a line which demarcates the biodiversity hotspots in the Asia Pacific region, and D, a line which depicts the economic inequality among various countries. So, आप लोग इन तीनों questions के answer करेगा comment section में, and हम लोग अपना news discussion शुरू करते हैं. आज की जो सबसे पहली news है, that is related to G7 summit where Prime Minister Modi has met with the US President Donald Trump and other leaders. So, basically जिस meeting को highlight किया गया है इस news में, that is Prime Minister Modi meeting with US President Donald Trump, and Prime Minister ने clearly बोला है डोनाल्ड ट्रंप को कि देर इज नो प्लेस फॉर थर्ड पार्टी मीडिएशन. थर्ड पार्टी मीडिएशन की जो है वो कोई जरूरत नहीं है, एंड हम किसी भी तीसरे देश को परेशान नहीं करना चाहते हैं. ये एक तरह से सटल तरीका है बोलने का कि आपके मीडिएशन की हमको जरूरत नहीं है, एंड दैट हैज बीन टोल्ड टू द यूएस. अब यहां पर G7 समिट के बारे में हम लोग देख लेते हैं कहां पर हो रही है. इट इज बीइंग हेल्ड इन बियारिट्स, फ्रांस. इंडिया इज स्पेशल इनवाइटी. तो ध्यान रखिएगा, इंडिया इज नॉट द मेंबर ऑफ द G7. इंडिया इज दिस टाइम अ स्पेशल इनवाइटी टू द G7 समिट. एंड G7 में जो समिट हो रही है वहां पर एक इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया गया है कि G7 कंट्रीज जो हैं वो 20 मिलियन यूरो अमेजन रेन फॉरेस्ट के प्रोटेक्शन के लिए देंगी, एंड दे वुड सेंड फायर फाइटिंग एयरक्राफ्ट टू टैकल द ह्यूज ब्लेजेस. इसके अलावा अमेजन फॉरेस्ट एरिया में रीफॉरेस्टेशन प्लान भी किया जाएगा after taking the permission from government as well as the indigenous communities who are living in Amazon. So, these are all initiatives and important steps that are taken. In addition, the Prime Minister has given his speech, there he has discussed environment-related issues, and he has talked about eliminating single-use plastic, conserving water, harnessing solar energy and protecting the flora and fauna for a sustainable future. So, environment se related issues ko Prime Minister ne apni speech mein highlight kiya hai. Single use plastic ko lekar ke bahut zyada focus kiya ja raha hai. To aap se plastic se related question jo hai wo GS paper 3 mein pucha ja sakta hai ki how plastic pollution could be handled and whether it has been successful or not. Iske alawa plastic waste management rules ya solid waste management rules ko bhi aap log ek bar apne dekh lijiyega. Jin logon ko abhi at present in 2019 mains appear kar rahe hain, वो लोग जरूर ध्यान से देख लें. इसके अलावा वाटर कंजर्वेशन इज एन इंपॉर्टेंट इशू, इसको भी ध्यान रखिएगा, विच इज बीइंग रिपीटेडली हाइलाइटेड बाय वेरियस डिग्नेटरीज ऑफ दिस कंट्री. सोलर एनर्जी के बारे में ध्यान रखिएगा कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है इंडिया ने फ्रांस के साथ मिलकर के शुरू किया था, एंड इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है वो पहला ऐसा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर इंडिया में है, एंड इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहां है, गुरुग्राम हरियाणा में. ये ध्यान रखेंगे. इसके अलावा हम लोग G7 कंट्रीज देख लेते हैं. तो G7 में 7 कंट्रीज हैं, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, यूनाइटेड किंगडम एंड यूनाइटेड स्टेट्स. अब इन सारी कंट्रीज के बीच में क्या चीज कॉमन है? द कॉमन थिंग अमंग ऑल दीज कंट्रीज इज दे आर हाईली इंडस्ट्रियलाइज्ड एंड दे आर हाईली डेवलप्ड कंट्रीज, एंड दे कंट्रीब्यूट अराउंड 64% ऑफ द नेट ग्लोबल वेल्थ. तो जो 64% नेट ग्लोबल वेल्थ है वो इन 7 कंट्रीज के है. कब बना था ये? 1975 में बना था, एंड इन द G7 समिट यूरोपियन यूनियन इज ऑल्सो रिप्रेजेंटेड. तो ये ध्यान रखेंगे हम लोग यहाँ पर G7 समिट एंड वहाँ पर क्या क्या इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स लिए गए. नाउ कम टू द नेक्स्ट न्यूज, एंड हमारी जो नेक्स्ट न्यूज है दैट इज रिलेटेड टू रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया. एंड रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बिमल जलान कमेटी की रिकमेंडेशन को मानते हुए ये डिसाइड किया है कि गवर्नमेंट को 1.76 लाख करोड़ रुपीज दिए जाएंगे. अब ये जो फंड ट्रांसफर है ये हम लोग ध्यान रखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू हो गया था एक, एंड दिस वॉज अ रीजन फॉर ऑल्सो टसल बिटवीन एक्स फॉर्मर RBI गवर्नर उर्जित पटेल एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ठीक है, तो उनके बीच में टसल का एक पॉइंट बन गया था कि कितना फंड RBI के पास रखा जाए, एंड जो RBI के पास सरप्लस है उसको RBI गवर्नमेंट को ट्रांसफर करे या ना करे उसको लेकर के एक बहुत बड़ा मुद्दा बना था. एंड आफ्टर दैट इशू गवर्नमेंट ने बिमल जलान कमेटी बनाई थी रिलेटेड टू
इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क ऑफ द आरबीआई। सो रिमेंबर कि बिमल जलान कमेटी जो है वो किस लिए बनी थी, इकोनॉमिक कैपिटल फ्रेमवर्क ऑफ द आरबीआई। अब इकोनॉमिक कैपिटल क्या होता है, इकोनॉमिक कैपिटल का मतलब होता है कि जो रिस्क के लिए पैसा रखा जाता है कि इन केस की कोई रिस्क आ जाए या कुछ फेलियर हो जाए, किसी ऑर्गेनाइजेशन को बचाने के लिए जो पैसा रखा जाता है उसको इकोनॉमिक कैपिटल बोलते हैं। इन फाइनेंस इकोनॉमिक कैपिटल इज द अमाउंट ऑफ रिस्क कैपिटल एसेस्ड ऑन रियलिस्टिक बेसिक्स व्हिच अ फर्म रिक्वायर्स टू कवर द रिस्क दैट इज रनिंग और कलेक्टिंग। ठीक है, तो जो फर्म को रिस्क कवर के तौर पर पैसा रखा जाता है उसको इकोनॉमिक कैपिटल बोला जाता है। एंड इसी का रिव्यू करने के लिए कि आरबीआई के पास कितना इकोनॉमिक कैपिटल होना चाहिए, गवर्नमेंट ने बिमल जलान कमेटी बनाई थी, उन्होंने अभी अपनी रिकमेंडेशंस दी हैं एंड आरबीआई के बोर्ड ने उस बिमल जलान कमेटी की सारी रिकमेंडेशंस मान ली हैं एंड इसीलिए गवर्नमेंट को फंड ट्रांसफर किया गया। अब गवर्नमेंट को क्या फायदा होगा, गवर्नमेंट को वैसे ही हमेशा पैसे की जरूरत रहती है एंड दिस टाइम जो इकोनॉमी में स्लो डाउन आ रहा है उसको रिवाइव करने में इस फंड का यूज किया जा सकता है। इसके अलावा बिमल जलान कमेटी ने और क्या रिकमेंड किया है, दे हैव रिकमेंडेड अ क्लियर डिस्टिंक्शन बिटवीन द टू कंपोनेंट्स ऑफ इकोनॉमिक कैपिटल, रियलाइज्ड इक्विटी एंड रिवैल्यूएशन बैलेंसेस। तो जो दो कंपोनेंट हैं इकोनॉमिक कैपिटल के, रियलाइज्ड इक्विटी एंड रिवैल्यूएशन बैलेंसेस, उनके बीच में डिस्टिंक्शन करने के लिए बोला गया है। रियलाइज्ड इक्विटी किस लिए यूज होती हैं, फॉर मीटिंग ऑल रिस्क एंड लॉसेस, एंड रिवैल्यूएशन बैलेंसेस जो हैं दे एक्ट एज अ बफर अगेंस्ट मार्केट रिस्क। तो मार्केट रिस्क से बचाने के लिए कौन सा कंपोनेंट यूज होता है, रिवैल्यूएशन बैलेंसेस, एंड सारे के सारे रिस्क एंड लॉसेस से के लिए कौन सा होता है, रियलाइज्ड इक्विटी। इसके अलावा कमेटी ने रिकमेंड किया है कंटिंजेंट रिस्क बफर, एंड ये कितना होना चाहिए, इट शुड बी रेंज ऑफ 6.5% टू 5.5% ऑफ द आरबीआई बैलेंस शीट, एंड इसमें से जो रेंज है 5.5 to 4.5% हैज बीन फॉर मॉनिटरी एंड फाइनेंशियल स्टेबिलिटी एंड 1% फॉर क्रेडिट एंड ऑपरेशनल रिस्क। इसके अलावा उन्होंने ये भी बोला है कि रियलाइज्ड इक्विटी से जितना ज़्यादा पैसा बचता है वो सारा का सारा गवर्नमेंट को ट्रांसफर कर देना चाहिए। ठीक है, तो सरप्लस डिस्ट्रीब्यूशन पॉलिसी में बोला है कि रियलाइज्ड इक्विटी से जितना ज़्यादा पैसा बचता है उस सबको फंड गवर्नमेंट को ट्रांसफर कर देना चाहिए। तो ये सारी रिकमेंडेशंस दी हैं आरबीआई ने एंड बिमल जलान कमेटी ने, तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पर इसके बारे में। नाउ कम टू द नेक्स्ट न्यूज, एंड नेक्स्ट न्यूज इज रिलेटेड टू स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। एंड स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप क्यों न्यूज में है, क्योंकि अभी ये सोर्सेस ने ये बताया है कि जो मनमोहन सिंह को हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे उनको स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के जरिए जो प्रोटेक्शन दी जा रही थी दैट विल बी रिवोक्ड। एंड मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने बोला है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को अभी भी जेड प्लस सिक्योरिटी जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के बारे में देख लेते हैं। ये 1985 में बना था फॉर प्रोवाइडिंग प्रॉक्सीमेट सिक्योरिटी टू द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया एंड द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स ऑफ इंडिया एंड मेंबर्स ऑफ देयर इमीडिएट फैमिलीज वेयर एवर इन द वर्ल्ड दे आर। ठीक है, तो प्राइम मिनिस्टर, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स एंड उनकी इमीडिएट फैमिलीज को प्रोटेक्शन देने के लिए इस ग्रुप को बनाया गया था। ये 1985 में बना था। जब 1985 में बना था तब इसके लिए कोई एक्ट नहीं था, इट वॉज सिंपली फॉर्म थ्रू एन एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन। तो 1985 में ही क्यों बना होगा, बिकॉज एसासिनेशन ऑफ इंदिरा गांधी हैपेंड इन 1984। अब जब इनिशियली ये एक्ट बना था इसमें सिर्फ करंट प्राइम मिनिस्टर को ये सुरक्षा दी जानी थी, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप की जो प्रोटेक्शन थी दैट वाज टू बी प्रोवाइडेड टू द करंट प्राइम मिनिस्टर ओनली। बट इन 1991 आफ्टर द एसासिनेशन ऑफ राजीव गांधी उनकी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप की प्रोटेक्शन हटा ली गई थी एंड ही वॉज एसासिनेटेड आफ्टर दैट, तो उसमें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स एंड उनकी फैमिली मेंबर्स को भी इंक्लूड कर दिया गया था। अब इनका मोटो क्या है, शौर्यम समर्पणम एंड सुरक्षणम। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप से रिलेटेड जो एक्ट है दैट वाज पास्ड इन 1988 एंड 1991 में इसमें एक चेंज जो किया गया था वो ये था कि 10 सालों तक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स को प्रोटेक्शन दी जाएगी। बट अटल बिहारी वाजपेयी की जो गवर्नमेंट थी 2002 एंड 2003 के दौरान उन्होंने इसको बदल करके एक साल कर दिया था एंड दैट हैज़ बीन कंटिन्यूइंग। अब यहाँ पर हम लोग ध्यान रखेंगे कि स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप की जो कंट्रोलिंग बॉडी है वो है कैबिनेट सेक्रेटारिएट। तो ये ध्यान रखिएगा, यहीं पे आपको फंसाया जा सकता है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप से रिलेटेड कि किसके अंडर में है, तो कैबिनेट सेक्रेटारिएट। इसके अलावा जो है वो सीआरपीएफ जो है अभी प्रोटेक्शन देने वाली है फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह को, तो हम लोग सीआरपीएफ के बारे में भी देख लेते हैं। इट इज़ द लार्जेस्ट ऑफ इंडिया सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस। किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर काम करती है एंड इसका जो बेसिक रोल है वो है स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज को लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने में मदद करना, एट द सेम टाइम काउंटर इंसर्जेंसी के जो ऑपरेशंस होते हैं उसमें मदद करना।
एंड 1939 को में बनी थी, 27 जुलाई 1939 को इट वॉज फॉर्म्ड एज क्राउन रिप्रेजेंटेटिव पुलिस फोर्स। 1949 में सीआरपीएफ एक्ट के अंदर इसका नाम बदल करके सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स किया गया था। तो ये ध्यान रखेंगे यहां पर हम लोग स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप एंड सीआरपीएफ के बारे में। नाउ कम टू नेक्स्ट न्यूज, एंड हमारी जो नेक्स्ट न्यूज है दैट इज रिलेटेड टू एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट। एंड एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने अब जो है वो कांग्रेस के दो लीडर्स भूपेंद्र सिंह हुड्डा एंड मोतीलाल वोरा, इनके खिलाफ एसोसिएट जनरल लिमिटेड केस में के चार्जशीट फाइल की है। ठीक है, अब एसोसिएट जनरल केस जो है हमारा दैट इज रिलेटेड टू नेशनल हेराल्ड। नेशनल हेराल्ड जो है वो न्यूज़पेपर, इट वाज स्टार्टेड बाय अ फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड केस है वहां पर। फिर एसोसिएट जनरल बाद में कांग्रेस के जो अभी फॉर्मर प्रेसिडेंट एंड करंट प्रेसिडेंट है उन्होंने उसको कैसे मिसयूज किया, उससे रिलेटेड ये सारा का सारा केस है। यहाँ पर हम लोग अपने काम की चीज एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के बारे में देख लेते हैं। इट इज अ मल्टीडिसिप्लिनरी ऑर्गेनाइजेशन। मल्टीडिसिप्लिनरी का मतलब इसमें जो लोग होते हैं वो अलग अलग जगह से आकर के इस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं। इसका जो बेसिक पर्पज है दैट इज एनफोर्सिंग टू स्पेशल लॉज। फर्स्ट वन इज फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट ऑफ 1999 एंड दूसरा है प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट ऑफ 2002। अब एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट कब बना था, 1956 में बना था एंड 1957 में इसका नाम बदल करके एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट किया गया। अर्लियर इट वॉज नोन एज एनफोर्समेंट यूनिट। अब एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट का हिंदी मतलब क्या है, प्रवर्तक निदेशालय। अब करंट चेयरमैन कौन है एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के, संजय कुमार मिश्रा। एंड इसकी मिनिस्ट्री कौन सी है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो ये ध्यान रखेंगे यहाँ पर हम लोग एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के बारे में। नाउ कम टू द नेक्स्ट न्यूज, एंड जो हमारी नेक्स्ट न्यूज है दैट इज रिलेटेड टू वेक्टर बॉर्न डिसीजेस। एंड दिल्ली में जो है अभी मलेरिया एंड डेंगू जो है वो बहुत ज़्यादा फैल रहे हैं, उसी से रिलेटेड पूरा का पूरा आर्टिकल लिखा गया है। हम लोग वेक्टर बॉर्न डिसीजेस के बारे में समझ लेते हैं। ऐसी सारी बीमारियां जो पैरासाइट, वायरस या बैक्टीरिया के कारण होती हैं उनको वेक्टर बॉर्न डिसीजेस बोला जाता है। एंड दे आर ट्रांसमिटेड बाय मॉस्किटोस, सैंड फ्लाइज, ट्रायोटोमिन बग्स, ब्लैक फ्लाइज, टिक्स, टेस्टिस फ्लाइज, माइट्स, स्नेल्स एंड लाइस। एंड वेक्टर्स क्या होते हैं, दे आर द लिविंग ऑर्गेनिजम्स दैट कैन ट्रांसमिट इन्फेक्शियस डिसीजेस बिटवीन ह्यूमंस और फ्रॉम एनिमल्स टू ह्यूमंस। तो ऐसे सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो बीमारियां फैलाते हैं फ्रॉम एनिमल्स टू ह्यूमंस और ह्यूमन टू ह्यूमन, दे आर नोन एज वेक्टर्स। एंड मॉस्किटोज आर द बेस्ट नोन डिसीज वेक्टर। इसके अलावा जो मॉस्किटो के अलावा जो वेक्टर्स हैं वो कौन कौन से हैं, टिक्स, फ्लाइज, सैंड फ्लाइज एटसेट्रा। तो अब मॉस्किटो कौन कौन सी बीमारियां फैलाते हैं ये देख लेते हैं हम लोग। एडेस मॉस्किटो के कारण चिकनगुनिया, डेंगू फीवर, लिम्फेटिक फिलरसिस, रिफ्ट वैली फीवर, येलो फीवर एंड जीका होता है। मॉस्किटो एनोफिलिस के कारण मलेरिया एंड लिम्फेटिक फिलरसिस, मॉस्किटो क्यूलेक्स के कारण जैपनीज इंसेफेलाइटिस, लिम्फेटिक फिलरसिस, वेस्ट नाइल फीवर, इन सारे ये ट्रांसमीटर्स हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। सैंड फ्लाइज के कारण लेसिमेनेसिस, टिक्स के कारण क्रीमियन कॉन्गो हेमरेजिक फीवर, लाइमे डिसीज, टेस्टिस फ्लाइज के कारण स्लीपिंग सिकनेस। तो ये सारी बीमारियां जो हैं वेक्टर बॉर्न डिसीजेज हैं। तो ये ध्यान रखेंगे हम लोग यहाँ पर इसके बारे में। नाउ नेक्स्ट न्यूज जो है हमारी डेट इज रिलेटेड टू वाटर कंजर्वेशन। एंड जो ईस्ट दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है उन्होंने एक अच्छा स्टेप लिया है कि जो हाउसिंग सोसाइटीज वाटर कंजर्वेशन के लिए स्टेप्स लेंगी उनको 5% का टैक्स रिबेट दिया जाएगा। एंड ये एक जो एग्जाम्पल है आप लोग हाईलाइट कर सकते हैं एंड सजेशन के तौर पे यूज कर सकते हैं कि हर अर्बन लोकल बॉडी को ऐसे इनिशिएटिव्स लेने चाहिए कि जो भी सोसाइटी या जो भी कॉम्प्लेक्स अगर वाटर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट करते हैं तो उनको रिबेट के जरिए एनकरेज किया जा सकता है। सो दिस इज अ वेरी गुड इनिशिएटिव। नाउ कम टू पेज नंबर 5 एंड यहाँ पर हमारी जो न्यूज़ है डेट इज रिलेटेड टू साध्वी प्रज्ञा ठाकुर। एंड इस न्यूज़ को डिस्कस करने का पर्पज़ ये है कि आपको मतलब अगर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज के बारे में पूछा जाए कि उनकी क्वालिटी कैसी है या उनका असेसमेंट करने के लिए कुछ क्वेश्चन आता है, सो यू कुड यूज़ इट कि हम लोग कैसे लोगों को चुन करके भेज रहे हैं। सो हियर साध्वी प्रज्ञा ठाकुर ने बोला है कि अपोजिशन जो है वो अपने तंत्र का यूज़ करके बीजेपी के नेताओं को मार रहा है। एंड इससे ज़्यादा हास्यास्पद बात कुछ नहीं हो सकती है कि एट द टाइम ऑफ 21st सेंचुरी, जब हम लोग 21वीं शताब्दी में जी रहे हैं, हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं जिनको हमने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना करके भेजा है वो ऐसे तंत्र और काला जादू की बात कर रहे हैं। तो एक तरह से जो हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है, अगर इन्होंने कभी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा हो या देखा हो तो वहां पर फंडामेंटल ड्यूटी को जरूर देख ले कि साइंटिफिक टेम्पर प्रमोट करना भी वन ऑफ द फंडामेंटल ड्यूटी विच इज बीइंग निग्लेक्टेड। ठीक है, तो इसको इस न्यूज को यहां पर इस हिसाब से फंडामेंटल ड्यूटी, वन ऑफ द फंडामेंटल ड्यूटी इज टू प्रमोट साइंटिफिक टेम्पर के हिसाब से ध्यान रखेंगे।
नाउ कम टू नेक्स्ट न्यूज, एंड नेक्स्ट न्यूज जो है वो हमारी सोसाइटी के बारे में कुछ कहता है, इसलिए इसको डिस्कस किया जा रहा है कि जिन लोगों ने एक इंस्पेक्टर थे सुबोध कुमार सिंह उत्तर प्रदेश पुलिस के, उनको मारा था भीड़ के साथ मिल करके, नाउ व्हेन दे हैव रिटर्न फ्रॉम जेल उनको एंटीसिपेटरी बेल दी गई है हाई कोर्ट द्वारा, उनका जो है वो फूल माला पहना करके स्वागत किया जा रहा है। तो जो वहां के SSP हैं उन्होंने बोला है कि दिस इज एन इमोरल एक्ट, ये एक तरह से इमोरल है, बट पुलिस कैन नॉट डू मच, उनकी सेलिब्रेशन को हम किसी भी कानून के हिसाब से रोक नहीं सकते। तो ये हमारी सोसाइटी के बारे में बताता है कि वेयर क्रिमिनल्स आर नाउ बीइंग सेलिब्रेटेड, तो एक तरह से जो लोग अपराध करते हैं एंड इस तरह की हरकतों में इन्वॉल्व रहते हैं तो उनको सेलिब्रेट किया जा रहा है। सो दिस इज अ वेरियस सीरियस इशू, एंड जब भी इंडियन सोसाइटी के बारे में डिस्कस करें तो एक तरह से जो क्रिमिनल्स का एक्सेप्टेंस बढ़ रहा है उसको भी हाईलाइट किया जा सकता है। नाउ कम टू नेक्स्ट न्यूज़, एंड यहाँ पर जो हमारी न्यूज़ है डेट इज़ रिलेटेड टू अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एंड आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट जो है वो यहाँ पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में अभी सेटअप किया जा रहा है। तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के बारे में देख लेते हैं, किसने बनाया था इस यूनिवर्सिटी को, सर सैयद अहमद खान ने बनाया था एंड इन 1875, तो ये बहुत पुराना इंस्टीट्यूशन है। कब बना था, 1875 में बना था, एंड इट वॉज नोन एज मोहम्मदियन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, एंड कॉलेज बिकेम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इन 1920, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। नाउ कम टू द नेक्स्ट न्यूज, एंड नेक्स्ट न्यूज इज रिलेटेड टू गुरु नानक देव बर्थ एनिवर्सरी, एंड 2019 में जो है वो 550th बर्थ एनिवर्सरी ऑफ गुरु नानक देव जी विल बी सेलिब्रेटेड। एंड गुरु नानक देव कौन थे, ही इज द फाउंडर ऑफ सिख रिलीजन, एंड यहाँ पर न्यूज ये है कि सुल्तानपुर लोधी जो है उस जगह को ब्यूटिफिकेशन किया जाएगा। अब सुल्तानपुर लोधी क्यों इंपॉर्टेंट है, बिकॉज गुरु नानक देव जी स्पेंट 14 ईयर्स इन सुल्तानपुर लोधी एंड ही अटेंड एनलाइटनमेंट ओवर हियर। तो गुरु नानक देव का एनलाइटनमेंट कहाँ हुआ था, सुल्तानपुर लोधी में, तो ये ध्यान रखेंगे। एंड 550th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करने के लिए पंजाब गवर्नमेंट ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि दे हैव डिसाइडेड टू प्लांट 550 सैपलिंग्स इन एवरी विलेज ऑफ द स्टेट, तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है विच कुड बी हाईलाइटेड। नाउ कम टू पेज नंबर 6, एंड यहाँ पर हमारी जो न्यूज़ है डेट इज़ रिलेटेड टू लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, एंड अभी जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म स्टेट्स थे हमारे उनकी चीफ मिनिस्टर्स की मीटिंग जो है वो होम मिनिस्टर ने ली थी, यहाँ पर उसी से रिलेटेड न्यूज़ है तो हम लोग इसको देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये आपके किस GS से रिलेटेड है, GS 3 से रिलेटेड है, एंड आज अगर आपने ये सारा का सारा आर्टिकल नोट कर लिया तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म एंड नक्सलिज्म के ऊपर जो भी क्वेश्चन आएगा डेट यू पीपल कुड बी एबल टू हैंडल इट। सो रिमेंबर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म इज वन ऑफ द मेजर इंटरनल सिक्योरिटी चैलेंजेस फेस्ड बाय द नेशन, एंड GS 3 में हमारे इंटरनल सिक्योरिटी जो है वो मेंशनड है। कुछ फैक्ट ध्यान रखेंगे हम लोग लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से रिलेटेड कि इन द लास्ट फ्यू ईयर्स जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का वायलेंस था डेट हैज डिक्लाइन, ठीक है। तो इन 2009 द वायलेंस एक्टिविटीज कॉज्ड बाय लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म वाज 2258, एंड इन 2018 इट हैज कम डाउन टू 833, ठीक है। तो इसके अलावा एक और चीज ध्यान रखिएगा कि इन 2010 96 डिस्ट्रिक्ट्स वर अफेक्टेड बाय नक्सल वायलेंस एंड इन 2018 इट हैज कम डाउन टू 60, तो एक तरह से लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जो है वो धीरे धीरे अपने डिक्लाइन की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या इनिशिएटिव्स लिए हैं टू डील विथ लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, गवर्नमेंट हैज अडॉप्टेड मल्टी डायमेंशनल स्ट्रेटजी, एक तो सिक्योरिटी से रिलेटेड प्रोजेक्ट्स हैं, दूसरा डेवलपमेंट से रिलेटेड प्रोजेक्ट हैं। तो सिक्योरिटी से रिलेटेड प्रोजेक्ट में गवर्नमेंट ने क्या किया है, यूज ऑफ एडवांस टेक्नोलॉजी, शेयरिंग इंटेलिजेंस, रेजिंग ऑफ 66 इंडियन रिजर्व बटालियंस, और डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स में क्या लिया है, इंप्रूविंग रोड एंड टेलीकॉम कनेक्टिविटी, फाइनेंशियल इंक्लूजन, स्किल डेवलपमेंट एंड एजुकेशन, तो इन सारी चीज़ों के ऊपर फोकस किया जा रहा है। अब थोड़ा सा हम लोग नक्सल मूवमेंट के बारे में देख लेते हैं। इनिशियली जो है वो 1967 में नक्सलबाड़ी करके एक जगह है वेस्ट बंगाल में, वहाँ से ये शुरू होता है, एंड इसके जो इंपॉर्टेंट लीडर्स थे वो थे चारू मजुमदार, कोंडापल्ली सीतारमैया, नागभूषण पटनायक एंड अदर्स। धीरे धीरे जो है वो छत्तीसगढ़, झारखंड, जहाँ भी ट्राइबल डोमिनेटेड रीजन था, जहाँ पर भी एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था ट्राइबल्स का, वहाँ पर ये फैला। बट इनिशियली जो नक्सल मूवमेंट था डेट वॉज ड्रिवन बाय आइडियोलॉजी, लेटर जो है ये एक तरह से ब्लैकमेल और एक्सटॉर्शन का पूरा धंधा बन गया है। डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स उस ट्राइबल एरियाज में जानबूझ करके नहीं होने दिए जाते हैं। अब आप लोग एक चीज़ देखिए कि वहाँ पर जो भी हमले होते हैं वो हमेशा पुलिस के ऊपर होते हैं या ट्राइबल्स के ऊपर होते हैं, कभी ऐसा नहीं होगा कि किसी बड़ी कंपनी का ट्रक उड़ा दिया हो नक्सलियों ने या किसी बड़े ट्रांसपोर्टर के बस को कैप्चर कर लिया हो, तो ये सारी चीज़ें नहीं होती। तो एक तरह से जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है कि ट्राइबल्स को किस तरह से अंडर डेवलप्ड रखा
जाए, बैकवर्ड रखा जाए एंड उनका यूज किया जा सके। अब यहां पर हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं कि क्या क्या कारण थे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के डेवलप होने के। तो देयर वर पॉलिटिकल फैक्टर्स, पॉलिटिकल फैक्टर्स में आप लोग हाईलाइट कर सकते हैं कि जो डिप्राइव्ड सेक्शंस थे उनको प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया गया। एट द सेम टाइम लैक ऑफ पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन बाय द ट्राइबल कम्युनिटी। इकोनॉमिक फैक्टर्स में हाईलाइट किया जा सकता है पॉवर्टी एंड इकोनॉमिक इनइक्वालिटी, एंट्रिंग ऑफ माइनिंग कंपनीज इन ट्राइबल एरियाज। माइनिंग कंपनी जब ट्राइबल एरियाज में गई तो वहां से जो ट्राइबल्स थे उनको फोर्सफुली एविक्ट किया गया एंड दे वर डिस्प्लेस्ड फोर्सफुली। इसके अलावा लैक ऑफ बेसिक फैसिलिटीज इन द ट्राइबल एरियाज लाइक एजुकेशन, सैनिटेशन एंड फूड। तो ये सारी चीजों के कारण जो है नक्सलिज्म की ग्रोथ हुई। अब गवर्नमेंट की अप्रोच क्या थी, वही मैंने जो बोला आपको कि एक तो सिक्योरिटी रिलेटेड अप्रोच है, दूसरी डेवलपमेंट रिलेटेड अप्रोच है। ऑपरेशन ग्रीन हंट लॉन्च किया 2010 में एंड मैसिव डिप्लॉयमेंट ऑफ सिक्योरिटी फोर्सेस वॉज डन। इसके अलावा गवर्नमेंट ने एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम भी नक्सलिज्म से लड़ने के लिए लॉन्च किया है। अब हम लोग क्या अपने सॉल्यूशंस अगर आपसे पूछे जाएं कि नक्सलिज्म को कैसे एंड किया जा सकता है, तो आप लोग इन सारे पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। पहला गुड गवर्नेंस, दूसरा है डायलॉग, उनके साथ बात की जाए। थर्ड वन इज जनरेट मोर एम्प्लॉयमेंट एंड इंक्रीज वेजेस। फोर्थ वन इज रिहैबिलिटेशन एंड रीसेटलमेंट। फिफ्थ वन इज प्रिवेंट एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन। सिक्स्थ है स्टॉप द पॉलिटिकल मार्जिनलाइजेशन ऑफ वीकर सेक्शंस। सेवन्थ है रिमूव डिस्पैरिटी। एट्थ इज लेट ऑर्डिनरी सिटीजन्स हैव एक्सेस टू बेसिक रिसोर्सेज। नाइन्थ इज टेक स्टेप्स फॉर वेलफेयर ऑफ द ट्राइबल्स एंड टेंथ इज मॉडर्नाइज लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज। तो आप लोग इन सारे सॉल्यूशंस को ध्यान रखिएगा एंड एज इट इज अगर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के बारे में लिखने को आता है सो यू कुड यूज इट। नाउ कम टू द नेक्स्ट न्यूज एंड यहां पर जो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर थे उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट से अर्ज किया है कि जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस को डिप्लॉय करने का चार्ज सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट से लेती है उसको खत्म किया जाए। तो यहां पर हम लोग सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के बारे में देख लेते हैं, ये किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर काम करते हैं। एंड देयर आर 7 सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस इन इंडिया। CRPF विच वॉज फॉर्म्ड इन 1939, CISF सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स फॉर्म्ड इन 1969 हेडक्वार्टर इन न्यू दिल्ली, ITBP इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस जो 1962 में बनी थी हेडक्वार्टर इसका भी न्यू दिल्ली में है, सशस्त्र सीमा बल 1963 में बना था न्यू दिल्ली, असम राइफल्स ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फॉर्म्ड इन 1835 इन हेडक्वार्टर कहाँ है शिलोंग में है, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड 1984 में बना था न्यू दिल्ली एंड बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स वॉज फॉर्म्ड इन 1965 न्यू दिल्ली। तो जितनी भी हमारी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस हैं उन सबका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है एक्सेप्ट असम राइफल्स जिसका हेडक्वार्टर शिलोंग में है। तो ये ध्यान रखेंगे यहाँ पर हम लोग लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म नक्सलिज्म उसके क्या सॉल्यूशंस हैं एंड सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के बारे में। नाउ कम टू पेज नंबर 7 एंड यहां पर एक न्यूज है दैट इज रिलेटेड टू राइज ऑफ प्रोटेक्शनिज्म विद इन स्टेट्स। तो दुनिया भर में ये ऐसा नहीं है कि प्रोटेक्शनिज्म बढ़ रहा है कि US जो है वो चाहता है मेक इन इंडिया हो एंड वहीं के लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले। इसी तरह के सिमिलर पॉलिसीज आर नाउ बीइंग अडॉप्टेड बाय वेरियस स्टेट्स। बहुत सारे स्टेट्स हैं जो प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसी अपना रहे हैं, जैसे आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश में अभी एक लॉ पास हुआ था कि वहां के लोकल लोगों को इतने परसेंटेज एम्प्लॉयमेंट दी जाएगी। नाउ सेम थिंग हैज बीन डन बाय द महाराष्ट्र। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने बोला है कि अगर आपको उनकी नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी है उसमें लिखा गया है कि जो अगर आपको GST इंसेंटिव्स लेने हैं तो आपको 80% जो जॉब्स हैं वो लोकल मराठी लोगों को देनी होगी, जो लोकल महाराष्ट्रियन पीपल हैं उनको प्रोवाइड करनी होगी। ठीक है, तो एक तरह से ये प्रोटेक्शनिज्म जो है वो स्टेट्स में भी जो बढ़ रहा है इसको भी हाईलाइट किया जा सकता है। नाउ कम टू पेज नंबर 8 एंड यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि जो डिस्क्वालिफाइड कर्नाटका MLAs हैं उनकी अर्ली हियरिंग नहीं होगी। ठीक है, तो ये दूसरा ऐसा मामला है जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली ये डिफाइन किया है कि जो रिच एंड पावरफुल लोग हैं उनको लगता है कि उनके मामलों की जल्दी सुनवाई हो जाएगी, तो ऐसा नहीं होगा। इससे पहले पी चिदम्बरम वाले केस में भी सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली बोला था कि अगर आपको ऐसा लगता है कि पावरफुल लोगों की सुनवाई जल्दी हो सकती है सुप्रीम कोर्ट में तो आप इसको भूल जाइए। सो सुप्रीम कोर्ट हैज़ डन द राइट थिंग। यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में पढ़ लेते हैं। तो एंटी डिफेक्शन लॉ जो है वो 1985 में लाया गया था एंड इसके अंदर अमेंडमेंट जो है एक 2003 में किया गया। तो ये एंटी डिफेक्शन का मतलब है दल बदल कानून। तो जो नेताओं की आदत हो गई थी एक पार्टी से कूद करके दूसरे पार्टी में चले जाना, आया राम गया राम, इसकी टेंडेंसी को रोकने के लिए एंटी डिफेक्शन लॉ लाया गया था। अब जो हमारा इसके लिए कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, 52nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एंड 10th शेड्यूल, ये ध्यान रखेंगे। इसके अलावा जो इसको स्ट्रेंथन किया गया था दैट वाज डन थ्रू 91st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। अब आपको किस कंडीशन में डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है,
इफ यू आर अ मेंबर ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी, अगर आप किसी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से चुन करके आए हैं, देन या कि आप वॉलेंटरली गिव अप द मेंबरशिप ऑफ दैट पार्टी, आप उस पार्टी से खुद ही रिजाइन कर दें, या फिर आपने अगर पार्टी के हिसाब से वोट नहीं किया, देन यू विल बी डिसक्वालीफाइड. इफ यू आर एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, अगर आप इंडिपेंडेंटली जीत करके आए हैं एंड देन यू ज्वाइन एनी पॉलिटिकल पार्टी, देन यू विल बी डिसक्वालीफाइड. अगर आप नॉमिनेटेड मेंबर हैं एंड यू ज्वाइन एनी पॉलिटिकल पार्टी 6 मंथ आफ्टर बीइंग नॉमिनेटेड, 6 महीने बाद अगर आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करते हैं नॉमिनेट होने के बाद, देन यू विल बी डिसक्वालीफाइड अंडर एंटी डिफेक्शन लॉ. अब डिसीजन कौन लेता है एंटी डिफेक्शन लॉ में? प्रेसाइडिंग ऑफिसर ऑफ द हाउस. तो जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर होता है, जैसे लोकसभा के केस में स्पीकर एंड लेजिस्लेटिव असेंबली के केस में स्पीकर, एंड राज्यसभा के केस में चेयरमैन, एंड लेजिस्लेटिव काउंसिल के केस में चेयरमैन ऑफ दैट पर्टिकुलर काउंसिल, तो इनके पास ये पावर दी गई है एंटी डिफेक्शन से रिलेटेड डिसीजन मेकिंग पावर इन लोगों के पास है. अब इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं एंटी डिफेक्शन लॉ में, कि अगर कोई पर्सन स्पीकर बन गया है एंड देन ही रिजाइंस फ्रॉम हिज पॉलिटिकल पार्टी, तो उसको डिसक्वालीफाई नहीं किया जाएगा. दूसरी कंडीशन यह है कि अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी के 2/3 MPs या MLAs किसी और पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं, देन दे विल नॉट बी डिसक्वालीफाइड. ये जो है कांग्रेस के साथ हुआ गोवा में, जब उसके 15 में से 10 विधायक जाकर के बीजेपी में शामिल हो गए, एंड नाउ दे विल नॉट बी डिसक्वालीफाइड. तो ये एक तरह का लूप होल है एंटी डिफेक्शन लॉ में, जिसको हाईलाइट किया जा सकता है. इसके अलावा जो दूसरी प्रॉब्लम है एंटी डिफेक्शन लॉ के साथ, वो ये है कि इसके कारण जो हमारे MPs एंड MLAs हैं, वो सिर्फ पार्टी की लाइन ले पाते हैं, पार्टी जो बोलती है वैसा ही बोल पाते हैं. जो इंडिविजुअल वॉइस है MPs एंड MLAs की, दैट हैव बीन कट बिकॉज ऑफ दिस लॉ. एडवांटेज क्या है कि इसके कारण जो है वो एक तरह की स्टेबिलिटी आई है, क्योंकि अब विधायकों को ये पता होता है या सांसदों को पता होता है कि उनकी जो विधायकी है और सांसदी है वो चली जाएगी. तो एक तरह से जो इस पार्टी से कूद करके उस पार्टी में जाने की टेंडेंसी थी, उसमें कुछ हद तक कमी आई है. बट इन द रिसेंट ईयर वी हैव सीन कि इसके कारण भी बहुत ज़्यादा कंट्रोल नहीं किया जा पा रहा है. अब पहले 1-2 लोग जाते थे, अब 2/3 लोग जाते हैं, बस ये हो गया है. तो इन सारी चीज़ों को हाईलाइट किया जा सकता है अगर आपसे एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में UPSC में पूछा जाए. नाउ कम टू नेक्स्ट न्यूज, एंड यहां पर न्यूज है दलित सिंह हसन डिनाइड एंट्री इनटू टेंपल. तो जो लोगों को लगता है कि कास्ट सिस्टम इंडिया में अब नहीं है या खत्म हो गया है, वो लोग इस न्यूज को अच्छे से देख लें. एंड अगर आपसे UPSC में कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के बारे में पूछा जाता है, सो यू कुड हाईलाइट ऑल दीज एग्जांपल्स, इनको एक जगह लिख करके रखें कि जहां पर दलित के साथ जो है कहीं ऐसा होता है कि उसको घोड़े में नहीं चढ़ने दिया जाता, या फिर मूछ रखने में बवाल हो जाता है. एंड यहां पर हसन का एग्जांपल आप ध्यान रखिएगा कि जहां पर दलित को टेंपल में एंट्री नहीं दी गई है. एंड अब आपसे केस स्टडी के रूप में भी पूछा जा सकता है GS4 में, कि आप ऐसी सिचुएशन में क्या करेंगे. तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि इफ यू आर अ डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट और सीनियर सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस ऑफ दैट डिस्ट्रिक्ट, जहां पर ऐसा कुछ हो रहा है, तो व्हाट आर द स्टेप्स यू पीपल कुड टेक. सबसे पहला स्टेप ध्यान रखिएगा कि लॉ एंड ऑर्डर बना रहना चाहिए, शांति बनी रहनी चाहिए. उसके बाद जो भी स्टेप्स हैं वो आप लोग सजेस्ट करिएगा. नाउ कम टू नेक्स्ट पेज, एंड यहां पर हमारी जो न्यूज है दैट इज रिलेटेड टू न्याय स्कीम, जो कि कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में प्रॉमिस की थी, एंड न्याय न्यूनतम आय योजना. इसमें क्या बोला गया था कि जो 20% पुअरेस्ट फैमिलीज हैं उनको 72,000 रुपीज दिए जाएंगे, ठीक है, हर साल. अब इस प्रॉमिस को फुलफिल करने के लिए जो उन्होंने पायलट स्टेट चुना है वो छत्तीसगढ़ का चुना है. तो छत्तीसगढ़ CM ने बोला है कि एक पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाएगा, एंड आफ्टर दैट फुल प्रोजेक्ट विल बी लॉन्च्ड ऑन 2nd of October. तो एक तरह से ये जो पूरी की पूरी ये पैसा देने वाली स्कीम है, एक तरह से इसको पार्ट देखा जा सकता है यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम का. तो यूनिवर्सल बेसिक इनकम के बारे में हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं कि ये क्या होता है. अंडर दिस इट रिक्वायर्स द गवर्नमेंट टू एवरी सिटीजन अ फिक्स्ड अमाउंट ऑफ मनी ऑन अ रेगुलर बेसिस एंड विदाउट एनी कंडीशनैलिटीज. तो यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम जो है वो इकोनॉमिक सर्वे में भी एक बार डिस्कस की जा चुकी है, सो दैट कुड बी आस्क्ड इन GS3. तो ये ध्यान रखेंगे. एंड यहाँ पर अभी जो मैं नहीं कह रहा कि जो न्याय स्कीम है दैट इज अ यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम, दैट इज वन ऑफ द टाइप ऑफ यूनिवर्सल बेसिक स्कीम, एक तरह की यूनिवर्सल बेसिक स्कीम है, ठीक है. एंड क्यों डिमांड हो रही है यूनिवर्सल बेसिक स्कीम की, बिकॉज बहुत सारे लोग जो हैं वो अनएम्प्लॉयड हैं, एंड देर आर मेनी पीपल हु आर एक्सट्रीमली पुअर, एंड इस कारण से यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम की जो है वो बात चल रही है. जो एक तरह की यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम जो है वो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि भी है, जिसमें जो ऑल दोज लैंड होल्डिंग फैमिलीज विल बी गिवेन 6,000 रुपीज़ पर एनम.
अब एडवांटेज क्या है यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम का, ये देख लेते हैं। इट रिड्यूसेस द इंसिडेंस ऑफ इनडेप्टनेस अमंग मार्जिनल फार्मर्स। तो इसके कारण जो किसानों के ऊपर जो उनका कर्जा है उसको कम करने में मदद मिलेगी। दूसरा जो एडवांटेज है, इट विल हेल्प द पुअर टू मेक एंड्स मीट। अगर आप कुछ पैसा गरीबों के खातों में हर महीने देंगे तो उनकी गरीबी जो है वो कुछ हद तक कम होगी। इट विल इंप्रूव द न्यूट्रिएंट इनटेक। पैसा आएगा तो लोग फल खरीद सकेंगे और जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है फूड के वो खरीद सकेंगे एंड न्यूट्रिएंट इनटेक जो है वो बढ़ेगा। इसके अलावा फायदा ये भी बताया जाता है कि इट इंक्रीजेस एनरोलमेंट एंड स्कूल अटेंडेंस फॉर स्टूडेंट्स कमिंग फ्रॉम पुअर हाउसहोल्ड्स। तो कल ही हम लोगों ने देखा था कि जो माइका माइनिंग एरियाज हैं वहां पर छोटे छोटे बच्चों को जो है वो चाइल्ड लेबर की तरह यूज किया जा रहा है क्योंकि उनकी फैमिलीज जो है वो गरीब हैं। तो इसके जरिए अगर आप उनको एक फिक्स्ड इनकम होगी तो उसके जरिए वो अपने बच्चों को भी स्कूल भेज पाएंगे। इसके अलावा इट कैन प्रमोट एम्प्लॉयमेंट एंड इकोनॉमिक एक्टिविटीज। इसके बाद जो फायदा बताया गया है कि इट विल हेल्प ब्रिंग अ लार्ज नंबर ऑफ हाउसहोल्ड्स आउट ऑफ पॉवर्टी। इट विल रिड्यूस इनकम इनइक्वालिटीज, के कारण इनकम इनइक्वालिटी कम होगी एंड इट विल इंक्रीज डिमांड एंड प्रमोट इकोनॉमिक एक्टिविटीज इन द रूरल एरियाज। तो इन सारी चीजों को हाईलाइट कर सकते हैं आप यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम के एडवांटेजेस में। अब नेक्स्ट न्यूज है हमारी, डेट इज रिलेटेड टू RTI, राइट टू इंफॉर्मेशन। एंड एक पिटीशन फाइल की गई है सुप्रीम कोर्ट में कि जितने भी स्टेट्स हैं उन सभी को डायरेक्ट किया जाए कि वो ऑनलाइन RTI पोर्टल बनाएं। अब ऑनलाइन RTI पोर्टल का क्या फायदा होगा कि जैसे जो NRIs हैं या जो लोग इंडिया में नहीं रह रहे हैं वो उनको भी अगर इंडिया से रिलेटेड या गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो मिल जाएगी। अब हम लोग थोड़ा सा RTI एक्ट के बारे में देख लेते हैं कि ये कब पास हुआ था। 2005 में पास हुआ था। इस एक्ट का बेसिक पर्पज क्या था, टू प्रोवाइड राइट ऑफ इन्फॉर्मेशन टू सिटीजन्स। दूसरा था टू सिक्योर एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन अंडर द कंट्रोल ऑफ पब्लिक अथॉरिटीज, कि जो पब्लिक अथॉरिटीज के पास इन्फॉर्मेशन है वो लोगों तक भी पहुंच सके। टू प्रमोट ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी इन द वर्किंग ऑफ एवरी पब्लिक अथॉरिटी। तो जो क्योंकि इन्फॉर्मेशन होगी लोगों के पास तो उनको पता चलेगा किस बेसिस पर डिसीजन लिया गया है, तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी एंड अकाउंटेबिलिटी बढ़ेगी, ठीक है। एंड एक्ट प्रोवाइड्स फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन एंड स्टेट इन्फॉर्मेशन कमीशन एंड दिस एक्ट एक्सटेंड्स टू द होल ऑफ इंडिया एक्सेप्ट द स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर के साथ यही प्रॉब्लम थी कि अगर कोई भी अच्छा एक्ट है वो वहाँ की स्टेट असेंबली के बिना वो वहाँ पर इम्प्लीमेंट नहीं किया जा सकता, सेंटर का कोई भी एक्ट। एंड वहाँ की स्टेट असेंबली जो है राइट टू इन्फॉर्मेशन जैसा जो अच्छा एक्ट है उसको भी उन्होंने पास नहीं किया था। अब इन्फॉर्मेशन कैसे डिफाइन की गई है राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट में, इट मींस एनी मटेरियल इन एनी फॉर्म इंक्लूडिंग रिकॉर्डेड डॉक्यूमेंट्स, मेमोज, ईमेल, ओपिनियन, एडवाइस, प्रेस रिलीज। तो किसी भी तरह की इन्फॉर्मेशन को जो है वो इन्फॉर्मेशन माना गया है। पब्लिक अथॉरिटी का मतलब है कोई भी ऐसी बॉडी जिसको कॉन्स्टिट्यूशन ने सेटअप किया हो, पार्लियामेंट ने सेटअप किया हो, या स्टेट लेजिस्लेचर ने सेटअप किया हो, या अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट ने, या NGO विच इज सब्सटेंशियली फाइनेंस। तो एसेंशियली कोशिश ये की गई थी कि जो भी सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो पब्लिक के साथ डील करते हैं उनको कवर किया जा सके। अब इंपॉर्टेंट सेक्शंस कौन कौन से हैं RTI एक्ट के, तो Section 3 विच सेज कि RTI इज फॉर द ऑल द इंडियन सिटीजन्स। Section 4 इज इंपॉर्टेंट कि इसमें बोला गया कि हर पब्लिक अथॉरिटी की जिम्मेदारी है कि वो प्रॉपरली रिकॉर्ड को रखे ताकि जब लोग मांगे तो उनको प्रोवाइड किया जा सके। Section 6 में बोला गया है कि एप्लीकेशन जो है वो हिंदी या इंग्लिश किसी भी भाषा में या ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ द एरिया में लिखी जा सकती है। Section 7 में बोला गया है कि इन्फॉर्मेशन जो भी मांगी जाती है RTI में डेट हैज़ टू बी प्रोवाइडेड विद इन 30 डेज, एंड अगर इन्फॉर्मेशन इज रिलेटेड टू लाइफ एंड लिबर्टी ऑफ अ पर्सन देन उसको 48 आवर्स में प्रोवाइड किया जाएगा। तो इन सारे सेक्शंस को हम लोग ध्यान रखेंगे RTI से रिलेटेड। नाउ कम टू नेक्स्ट न्यूज, एंड यहाँ पर जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड ये न्यूज़ है कि तमिलनाडु में जो पहली पब्लिक इलेक्ट्रिक बस थी उसको वहाँ पे लॉन्च किया गया। तो एक तरह से इस इनिशिएटिव को हम हाईलाइट कर सकते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के प्रमोशन के लिए एक अच्छा इनिशिएटिव है। नाउ कम टू नेक्स्ट न्यूज, एंड नेक्स्ट न्यूज इज रिलेटेड टू Chandrayaan 2 एंड इट हैज स्कैंड मित्रा क्रेटर। तो जो एक रेडियो फिजिसिस्ट थे शिशिर कुमार मित्रा, उनके नाम पे क्रेटर है, उसकी इमेज Chandrayaan 2 ने भेजी है। एंड जो मित्रा क्रेटर है दैट इज लोकेटेड इन नदन पोल, तो वहां से इमेज भेजी है। एंड जो लैंडिंग होनी है हमारे Chandrayaan 2 की दैट इज टू बी एट द लूनर साउथ पोल। तो यहाँ पर Chandrayaan 2 के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। इट इज इंडिया सेकेंड लूनर मिशन एंड फर्स्ट लूनर लैंडर रोवर मिशन। तो इंडिया का दूसरा लूनर मिशन है एंड फर्स्ट लूनर लैंडर रोवर मिशन। लॉन्च कब हुआ था, 22 जुलाई को लॉन्च हुआ था श्रीहरिकोटा से। श्रीहरिकोटा कहाँ है, नेल्लोर डिस्ट्रिक्ट ऑफ आंध्र प्रदेश। एंड इसकी जो लैंडिंग है वो कब होनी है, September 7 को होनी है। एंड जब प्रॉपर लैंडिंग हो जाएगी, अगर सेफ लैंडिंग हो पाती है, तो
इंडिया विल बिकम द फर्स्ट कंट्री टू रीच लूनर साउथ पोल. इंडिया पहला कंट्री होगा जो लूनर साउथ पोल में पहुंच जाएगा. एंड इंडिया का जो चंद्रयान फर्स्ट था डेट वॉज लॉन्च इन 2008 एंड एट दैट टाइम इंडिया बिकेम द फोर्थ कंट्री टू रीच द मून. तो इंडिया चौथा कंट्री था. चंद्रयान टू के बारे में ध्यान रखिएगा, किस लॉन्च व्हीकल को यूज करके इसे लॉन्च किया गया है, GSLV मार्क 3 को यूज करके लॉन्च किया गया है. ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे यहाँ पर हम लोग चंद्रयान 2 के बारे में. नाउ कम टू द एडिटोरियल पेज. एंड यहाँ पर जो हमारा पहला एडिटोरियल है डेट इज रिलेटेड टू पी वी सिंधु. एंड पी वी सिंधु के बारे में क्यों एडिटोरियल लिखा गया है, बिकॉज शी हैज वन द बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप. उन्होंने वर्ल्ड बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती है. लास्ट टाइम जो है वो बहुत सारे लगातार फाइनल्स हारी थी, उसके कारण बोला जा रहा था कि फाइनल गेम या बड़े मैचेस का टेम्परामेंट नहीं है पीवी सिंधु के पास. बट नाउ द वे शी हैज डिफीटेड नोजोमी ओकोहारा इन वर्ल्ड चैंपियनशिप डैट शोड कि उनका कितना अच्छा टेम्परामेंट है. ठीक है, एंड इसके कारण जो है उनसे उम्मीद बढ़ गई है कि 2020 जो टोक्यो ओलंपिक है वहां पर इंडिया को एक गोल्ड मेडल मिल सकता है. ठीक है, तो यहाँ पर इसके अलावा एडिटोरियल ने हाईलाइट किया है कि उनकी सफलता के कारण जो है वो बैडमिंटन को, वुमेन बैडमिंटन स्पेशली, कुड बी गैल्वेनाइज, उसमें एक इम्प्रूवमेंट देखा जा सकता है, नए लोगों को प्रेरणा मिल सकती है. इसके अलावा एडिटोरियल ने हाईलाइट किया है कि अभी सिर्फ दो ही ऐसी वुमेन है जो कि बैडमिंटन में इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही है, साइना नेहवाल एंड पीवी सिंधु, जिनकी वर्ल्ड में टॉप 60 में रैंकिंग है. तो नाउ वी नीड टू, अब इनके बाद भी जो नेक्स्ट जनरेशन है उसको ग्रूम करने की जरूरत है. एंड पीवी सिंधु की सफलता में एंड इवन इन द सक्सेस ऑफ साइना नेहवाल, अब वन पर्सन हैज प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, डेट इज पुलेला गोपीचंद, जो इंडिया के बैडमिंटन में चीफ कोच हैं. उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, उनकी अकेडमी में ही दोनों लोग ट्रेंड होती हैं. एंड रिमेंबर कि पुलेला गोपीचंद हैज़ वन द ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप, एंड उनसे पहले जो है प्रकाश पादुकोण ने ये चैंपियनशिप जीती थी. तो ये ध्यान रखेंगे यहाँ पर हम लोग पीवी सिंधु एंड दिस न्यूज़. नाउ कम टू द लीड आर्टिकल. एंड हमारा जो लीड आर्टिकल है आज का, डेट इज ऑन जुडिशरी फेलिंग टू प्रोटेक्ट द फंडामेंटल राइट्स ऑफ द सिटीजन्स. तो यहाँ पर ऑथर ने हाईलाइट किया है कि किस तरह से रिसेंटली जो है जुडिशरी ने, जो उसका रोल था लोगों के फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना एंड कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के गार्जियन की तरह काम करना, उस रोल को नहीं निभाया है और लोगों के फंडामेंटल राइट्स को कर्व होने दिया है. अब जो इनका रेफरेंस है डेट इज टूवर्ड्स द जम्मू एंड कश्मीर. ठीक है, तो अभी जो कुछ भी आपको समझाया जाएगा डेट आर द व्यूज ऑफ द ऑथर, नॉट माई व्यूज, तो इसको ध्यान रखिएगा. एंड यहां पर ऑथर ने हाईलाइट किया है सस्पेंशन ऑफ द राइट्स ऑफ द पीपल इन जम्मू एंड कश्मीर एंड पी चिदम्बरम का केस. उन दोनों केसेस से ये पता चलता है कि जुडिशरी का जो रोल था लोगों के फंडामेंटल राइट एंड स्पेशली राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी को प्रोटेक्ट करना, वो जुडिशरी ने नहीं किया है. एंड ऑथर ने इसको कंपेयर किया है एट द फेमस इन फेमस इनफैक्ट, जो एक कहना चाहिए कि बहुत ही फेमस केस है लेकिन गलत कारणों की वजह से, एडीएम जबलपुर का केस था. उसमें 1976 में इमरजेंसी के टाइम में सुप्रीम कोर्ट ने रूल किया था कि इवन राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी कुड बी टेकन. तो राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी भी आपसे ली जा सकती है एट द टाइम ऑफ इमरजेंसी. बाद में हालांकि उस जजमेंट को बदल दिया गया एंड उस जजमेंट का बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी हुआ था. एंड इन द सिमिलर मैनर ऑथर का कहना है कि जो अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जम्मू एंड कश्मीर के मामले में सेंटर गवर्नमेंट को थोड़ा टाइम दिया जाना चाहिए फॉर रिस्टोरिंग द नॉर्मेलसी, ये जो है वो गलत है. अब ये गलत क्यों ऑथर बोल रहे हैं, क्योंकि इसके जरिए जो बहुत सारे लोग हैं, लाखों लोग हैं जम्मू कश्मीर में, जिनका जो राइट टू लाइफ एंड लिबर्टी है उसको कर्व किया जा रहा है. तो इस कारण से ऑथर ने इस पूरे के पूरे हाईलाइट किया है. इसके अलावा उन्होंने पी चिदम्बरम के केस को भी बोला है कि पी चिदम्बरम के खिलाफ इंक्वायरी तो होनी चाहिए, लेकिन जिस तरीके से उनके केस को नहीं सुना गया या डिलिबरेटली जो है वो 3 बजे जो CBI हाईकोर्ट के जज थे उन्होंने जजमेंट दिया, वो जो है वो बहुत गलत था. 3 बजे जजमेंट देने का मतलब है कि आप सुप्रीम कोर्ट नहीं पहुंच सकते हैं उसके बाद आपको बेल लेने के लिए. तो इन सारी चीज़ों को ऑथर ने हाईलाइट किया एंड ही हैज सेड कि जुडिशरी जो है वो उसको अपना रोल प्ले करना चाहिए, उनको जो है वो गवर्नमेंट को ये नहीं अलाउ करना चाहिए कि सिक्योरिटी के नाम पे या नेशनल इंटीग्रिटी के नाम पे आप लोगों के फंडामेंटल राइट्स को कर्व कर सको. अगर किसी भी गवर्नमेंट को ये जरूरत पड़ती है कि वो सिटीजन्स के फंडामेंटल राइट्स को कम करे फॉर इंश्योरिंग द सिक्योरिटी, देन दैट गवर्नमेंट हैज़ फेल्ड कंप्लीटली. तो ये सारी चीज़ें ऑथर ने हाईलाइट की हैं. नाउ कम टू द नेक्स्ट आर्टिकल. एंड नेक्स्ट आर्टिकल इज रिलेटेड टू सिविल एविएशन सेक्टर, हाउ इट कैन बी इम्प्रूव्ड. एंड यहाँ पर जो ऑथर का सेंट्रल आर्ग्यूमेंट है वो ये है कि अभी तक स्टेट्स ने सिविल एविएशन सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए या उनको
उसको प्रमोट करने के लिए ज़्यादा स्टेप्स नहीं लिए हैं, तो अब ज़रूरत है कि स्टेट्स को शामिल किया जाए एंड स्टेट्स जो है वो इम्पॉर्टेंट स्टेप्स लें ताकि सिविल एविएशन सेक्टर को इम्प्रूव किया जा सके। सिविल एविएशन के बारे में ध्यान रखिएगा, इट इज़ अ सेंट्रल सब्जेक्ट है एंड यही कारण है कि स्टेट्स हैड नेग्लेक्टेड दिस। एंड ऑथर हैज हाइलाइटेड कि वेरी फ्यू स्टेट्स इन इंडिया हैव एक्टिव सिविल एविएशन डिपार्टमेंट्स। लेकिन ये सारी चीज़ें जो सिविल एविएशन डिपार्टमेंट को या सिविल एविएशन सेक्टर को नेग्लेक्ट किया जा रहा था, इसमें एक परिवर्तन देखा गया है पिछले 3-4 सालों में। अब पिछले 3-4 सालों में हुआ क्या है, एक नई स्कीम लेकर के आए हैं सेंटर, दैट इज उड़े देश का आम नागरिक एंड रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम। इसमें जो है स्टेट गवर्नमेंट्स को जो है वो पार्टनर बनाया गया है कि उनको वो भी कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करवाएंगे ताकि उनके स्टेट्स में जो एयर कनेक्टिविटी है उसको इम्प्रूव किया जा सके। अब जो ऑथर ने बोला है वो ये बोला है कि जो सबसे पहला काम स्टेट कर सकते हैं कि वैल्यू एडेड टैक्स जो लगाते हैं वो एयर टर्बाइन फ्यूल में उसको कम कर दें। उसको कम करने से क्या होगा कि जो एयरलाइन की कॉस्ट है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा एंड एयर जो सिविल एविएशन सेक्टर है उसको हेल्प मिलेगी। इसके अलावा जो है वो उन्होंने और इसके जरिए अब स्टेट्स बोल सकते हैं कि अगर हम एविएशन टर्बाइन फ्यूल का जो टैक्स है वो कम कर देंगे, वैट कम कर देंगे उस पर, तो हमारा रेवेन्यू लॉस होगा। तो ऑथर का कहना है कि उस रेवेन्यू लॉस को आप जो एयरपोर्ट के आने से एंड उसके जरिए जो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा एंड उसके जरिए जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज प्रमोट होंगी वहां से आप कवर कर सकते हैं। इसके अलावा जो स्टेट्स हैं वो एयरपोर्ट जो वहाँ पे बनने हैं उस पर लैंड जो है वो थोड़ा सा इजीली प्रोवाइड करवाएं एंड उसको सस्ते रेट्स में प्रोवाइड करवा सकते हैं, तो इन सारे चीज़ों के जरिए मदद कर सकते हैं। इसके अलावा वैट रिडक्शन है, शेयरिंग ऑफ वायबिलिटी गैप फंडिंग विद एयरलाइंस। तो अगर ऐसे प्रोजेक्ट्स जहां पर कि थोड़ा सा पैसे की जरूरत है उसके कारण प्रोजेक्ट रुका हुआ है तो वो वायबिलिटी गैप फंडिंग की जा सकती है। एट द सेम टाइम सिक्योरिटी एंड फायर सर्विसेज जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा सकते हैं एयरपोर्ट को। तो इन सारी चीज़ों के जरिए जो है वो एयरपोर्ट सिविल एविएशन को इम्प्रूव किया जा सकता है विद द हेल्प ऑफ स्टेट हेल्प। अब यहाँ पर कंक्लूजन जो है वो ऑथर ने बहुत अच्छा लिखा है, इसको ध्यान रखिएगा। सिविल एविएशन सेक्टर से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है तो इस कंक्लूजन को आप लोग यूज़ कर सकते हैं। तो करेंटली एविएशन मार्केट इन इंडिया का पेनिट्रेशन जो है वो 7% है एंड देर इज़ अ पोटेंशियल कि हम जो है ग्लोबल टॉप 3 नेशंस में पहुंच सकते हैं इन टर्म्स ऑफ डोमेस्टिक एंड इंटरनेशनल पैसेंजर ट्रैफिक। एंड फॉर दिस स्टेट नीड्स टू क्रिएट अ कंड्यूसिव बिजनेस एनवायरनमेंट एंड डेवलपिंग एयरपोर्ट्स, इंसेंटिवाइजिंग एयरलाइंस एंड पूलिंग रिसोर्सेज ऑफ बोथ द यूनियन एंड स्टेट गवर्नमेंट्स कैन एक्सेलरेट द हार्मोनाइज्ड ग्रोथ ऑफ द इंडियन सिविल एविएशन सेक्टर विच वुड बी इक्विटेबल एंड इंक्लूसिव। तो ये लाइन आप लोग एज इट इज रट्टा मारो जिंदाबाद कर लीजिएगा कि एयरपोर्ट्स को डेवलप करना है, एयरलाइंस को इंसेंटिवाइज किया जा सकता है एंड जो सेंटर एंड स्टेट के जो रिसोर्सेस हैं उनको एक साथ पूल करके हम सिविल एविएशन सेक्टर को इम्प्रूव कर सकते हैं। नाउ कम टू द सेकेंड एडिटोरियल एंड जो सेकेंड एडिटोरियल है हमारा डेट इज रिलेटेड टू बर्निंग ऑफ अमेजन फॉरेस्ट। अब अमेजन फॉरेस्ट जो है वो दे आर नोन एज द लंग ऑफ द अर्थ एंड वहाँ पर जो है वो आग लगी हुई है, ना सिर्फ ब्राज़ील बल्कि उसके जो नेबरिंग कंट्री है बोलीविया वहाँ पर भी इन फॉरेस्ट में आग लगी हुई है, उसको बुझाने का जो है कोशिश किया जा रहा है। एंड G7 समिट में भी मैंने आपको बताया कि 20 मिलियन यूरो जो है वो दिए जाएंगे फॉर अमेजन रेन फॉरेस्ट। यही सारी चीज़ें जो है वो इस पूरे के पूरे एडिटोरियल में हाईलाइट की गई हैं। इसके अलावा जो ब्राज़ील की गवर्नमेंट है उसकी जो अप्रोच है दैट इज़ अ निगेटिव वन टूवर्ड्स एनवायरमेंट कंजर्वेशन, तो उसको भी एडिटोरियल में हाईलाइट किया गया है कि दैट इज़ नॉट अ वेरी गुड अप्रोच या वो सही अप्रोच नहीं है। एंड अभी तो ब्राज़ील ने इंटरनेशनल प्रेशर के कारण जो है वो फायर फाइटर्स एंड आर्मी को डिप्लॉय कर दिया है, बट जिस तरह से उनकी नीतियां हैं एंड जिस तरह से करंट गवर्नमेंट सीज फॉरेस्टेशन, एडिटोरियल का कहना है कि इसके बाद जो है वो मतलब अमेजन फॉरेस्ट को और ज़्यादा खतरा ब्राज़ील के अंदर फील किया जा सकता है। तो इन सारी चीज़ों को दूसरे एडिटोरियल में हाईलाइट किया गया है। नाउ कम टू द ऑपेड पेज एंड जो हमारा सबसे पहला आर्टिकल है दैट इज़ रिलेटेड टू टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी ऑफ इंडिया। तो एक तरह से जो ये मर्दानगी दिखाने वाली बात होती है उससे रिलेटेड पूरा का पूरा आर्टिकल लिखा गया है एंड उसके कारण क्या क्या नुकसान होता है उन सारी चीज़ों को हाईलाइट किया गया है। सबसे पहले तो जो मर्दानगी के इंपॉर्टेंट ट्रेड्स माने जाते हैं ऑथर ने उनको हाईलाइट किया है। तो जो सबसे पहला ट्रेड माना जाता है कि एग्रेशन, जो मतलब रियल आदमी होता है वो लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहता है, ठीक है वो, और जो नहीं लड़ते हैं उनको हमारे समाज में बोला जाता है कि तुम चूड़िया पहन लो। तो वो सबसे पहला ट्रेड क्या है, एग्रेशन, कि वो हमेशा गुस्से में रहता है, वो हमेशा लड़ने के लिए तैयार रहता है।
दूसरा जो ट्रेट बताया है ऑथर ने वो ये है कि जो मर्दानगी का दूसरा ट्रेट माना जाता है कि मस्कुलर एंड अनइमोशनल, वो लोगों के प्रति सिंपैथी नहीं दिखाता, वो लोगों के प्रति दया का भाव नहीं दिखाता है, वो कभी रोता नहीं है, जो एक इंडियन फिल्मों का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है कि मर्द को दर्द नहीं होता, वो सारी चीज़ें, ठीक है। इसके बाद जो तीसरा ट्रेट है दैट इज रियल मैन इज एम्बिशियस एंड रूथलेस, वो किसी भी तरीके से अपना काम कराना चाहता है, वो एम्बिशियस होता है एंड साम दाम दंड भेद कुछ का भी यूज करके वो अपने एम्बिशन को फुलफिल करना चाहता है। इसके बाद जो चौथा ट्रेड बताया है वो ये है कि जो रियल आदमी होता है वो दूसरों की राय नहीं लेता है, वो कंसल्ट नहीं करता है, वो जो कहता है वो सही होता है। जैसे कभी खुशी कभी गम में अमिताभ बच्चन ने बोला था ना कि बस कह दिया कह दिया, तो एक बार आदमी जो कह देता है वो उस पर टिका रहता है। तो ये सारे ट्रेड्स जो है वो ऑथर ने बताए हैं मर्दानगी के, जिसके कारण जो है वो टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी जो है वो टॉक्सिक हो जाती है, एक तरह का जहर हो जाती है। अब इसके कारण प्रॉब्लम क्या होती है, सबसे पहली प्रॉब्लम होती है वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। तो जो ऐसे लोग होते हैं, जो ऐसे लड़के होते हैं या जिनकी ऐसी सोच होती है कि ये मर्दानगी के कैरेक्टरिस्टिक हैं, दे आर यूजली वायलेंट अगेंस्ट वुमेन। जो दूसरी प्रॉब्लम है दैट इज सेम पीपल कॉज वायलेंस अगेंस्ट दलित्स एंड मुस्लिम्स। इसके अलावा जो है दिस अप्रोच इज इनकॉम्पेटेबल विथ फ्रीडम सेंसिटिव एंड इगलिटेरियन एथिक। तो इसके कारण जो है दूसरों की आज़ादी के ऊपर असर पड़ता है, क्योंकि ऐसे लोग जो होते हैं वो अपने घर से महिलाओं को बाहर नहीं जाने देंगे, अगर किसी महिला को देख लिया किसी लड़के के साथ बैठे हुए तो उसको प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। तो ऑल दीज प्रॉब्लम्स आर कॉज्ड बाय टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी, एट द सेम टाइम इट इज अगेंस्ट डेमोक्रेसी, क्योंकि डेमोक्रेसी का जो बेसिक अप्रोच है वो है डिस्कशन वाला, कॉम्प्रोमाइज वाला, तो ये एक्सेप्ट करना कि हमको सब कुछ नहीं मिल सकता है। एंड जो मैस्कुलिनिटी होती है वो इन सब चीज़ों के खिलाफ है, वो डिस्कस नहीं करती, वो कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, वो लोग ये नहीं मानते कि हमको सब कुछ नहीं मिल सकता, उनको सब कुछ मिल सकता है। तो इन सारी चीज़ों को जो है वो इसके कारण मैस्कुलिनिटी के कारण प्रॉब्लम होती है, ये ऑथर ने इस पूरे के पूरे आर्टिकल में हाईलाइट किया है। नाउ कम टू नेक्स्ट आर्टिकल, एंड जो दूसरा आर्टिकल है हमारा डेट इज रिलेटेड टू जुडिशियल ओवररीच, एंड यहाँ पर जो PIL का यूज़ करके, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का यूज़ करके जुडिशरी हमारी पॉलिसी डोमेन में या रेगुलेशन डोमेन में घुसती है, उसको जो है वो हाईलाइट किया गया है। जुडिशियल ओवररीच का मतलब होता है कि सेपरेशन ऑफ पावर जो है वो एक कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर एग्जीक्यूटिव का काम होता है कि वो एग्जीक्यूट करे जो लॉ बन गया, लेजिस्लेचर का काम होता है कि वो लॉ बनाए, एंड जुडिशरी का काम होता है कि जो लॉ बना है उसको वो देखे कि वो सही से इंप्लीमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है। जुडिशियल ओवररीच में क्या होता है, जब जुडिशरी लेजिस्लेचर डोमेन में घुसने लगती है कि वो लेजिस्लेट करने लगते हैं, एंड एट द सेम टाइम जब वो एग्जीक्यूशन में जाने लगते हैं कि एग्जीक्यूशन भी वही करवाएंगे, तो ये जो है इसको जुडिशियल ओवररीच बोला जाता है। अब यहाँ पर ऑथर ने किस केस को हाईलाइट किया है, मद्रास हाईकोर्ट में एक पिटीशन फाइल की गई थी कि आधार कार्ड को सोशल मीडिया के साथ लिंक किया जाए, ठीक है। अब इसको लेकर के जुडिशियल मद्रास हाईकोर्ट ने इस केस को सुना, एंड इवन मतलब उन्होंने एक स्टेप और आगे चले गए कि एनक्रिप्टेड सर्विसेज जो है उनको ओरिजिनेटर के कंटेंट को फाइंड किया जाए, ठीक है। तो इससे रिलेटेड यहाँ पे ऑथर ने हाईलाइट किया गया कि पहले तो इस केस को जुडिशरी को लेना ही नहीं चाहिए था, PIL में लेना नहीं चाहिए था, एंड ले लिया तो वहाँ पर गवर्नमेंट के जो एडवोकेट अटॉर्नी जनरल हैं, एडवोकेट जनरल हैं, दे शुड से टू द जुडिशरी, उनको जुडिशरी को बोलना चाहिए कि आपका डोमेन नहीं है रेगुलेट करना या रेगुलेटरी स्टेप्स क्या होंगे, वो पॉलिसी मैटर्स हैं एंड दैट इज द डोमेन ऑफ गवर्नमेंट, यहाँ पर जुडिशरी को इंटरवीन नहीं करना चाहिए। लेकिन देखा यह जाता है कि अटॉर्नी जनरल ने भी जुडिशरी को बोला कि हाँ हाँ आप इसको रिलेटेड रेगुलेशंस या लॉज पास कर दीजिए। तो इन सारी चीज़ों को यहाँ पर हाईलाइट किया गया है, एंड जुडिशियल ओवररीच से रिलेटेड अगर कोई केस आता है तो वहाँ पर आप इस एक एग्जाम्पल को भी हाईलाइट कर सकते हैं। नाउ कम टू नेक्स्ट आर्टिकल, एंड जो नेक्स्ट आर्टिकल है डेट इज रिलेटेड टू फ्री ट्रेड एग्रीमेंट विथ यूरोपियन यूनियन, एंड यहाँ पर ऑथर ने रीजन दिया है कि क्यों इंडिया को यूरोपियन यूनियन के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर लेना चाहिए। तो सबसे पहला रीज़न ये दिया गया है कि क्योंकि ग्लोबल ट्रेड आर्किटेक्चर जो है उसमें बदलाव आ रहा है, प्रोटेक्शनिज्म बढ़ रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स चाइना का ट्रेड वॉर हो रहा है, तो उस कंडीशन में इंडिया को यूरोपियन यूनियन के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर लेना चाहिए। एंड इंडिया इज ओनली वन ऑफ द मेजर इकोनॉमीज, इंडिया एकमात्र ऐसी बड़ी इकोनॉमी है जिसका उसके किसी भी बड़े ट्रेडिंग पार्टनर के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं है। हमारे जो इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पार्टनर्स है वो कौन कौन से हैं, यूरोपियन यूनियन है, US है, चाइना है एंड गल्फ इकोनॉमीज हैं, इनमें से किसी के साथ भी हमारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं है। तो ऑथर का कहना है कि इंडिया को यूरोपियन यूनियन के साथ जो है वो इसको जल्दी से जल्दी साइन कर लेना चाहिए। अब क्यों साइन कर लेना चाहिए, उसका दूसरा रीज़न ये भी है कि यूरोपियन यूनियन ने अभी वियतनाम के साथ एंड दूसरे कंट्रीज़ के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है, एंड उस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बाद जो वियतनाम से एक्सपोर्ट होगा वो चीप होगा,
एंड इंडिया से जो एक्सपोर्ट किया जाएगा वो महंगा रहेगा, तो इसके कारण जो इंडिया का एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिवनेस है वो भी घट सकता है, तो ये हमारे एक्सपोर्ट्स के ऊपर भी असर पड़ेगा। सो इसलिए भी इंडिया को फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यूरोपियन यूनियन के साथ साइन कर लेना चाहिए। इसके अलावा जो तीसरा रीजन उन्होंने दिया है कि फ्रॉम जियो स्ट्रेटेजिक परस्पेक्टिव, क्योंकि ट्रंप के ऊपर या यूनाइटेड स्टेट्स के ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा नहीं किया जा सकता है, एंड इंडिया में भी डेमोक्रेसी है, यूरोपियन यूनियन में भी डेमोक्रेसी है, वहाँ पर भी जो डिसीजंस हैं वो कंसेंसस या फिर मेजॉरिटी के बेसिस पे लिए जाते हैं, इंडिया में भी लिए जाते हैं, तो हमारा एंड उनका जो है वो जियो स्ट्रेटेजिक एंड एट द सेम टाइम जो गवर्नेंस मैटर है वो सिमिलर है। इस कारण से उन सारी चीज़ों को देखते हुए यूरोपियन यूनियन के साथ हमको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर लेना चाहिए। तो ये सारे फैक्टर्स हाईलाइट किए हैं व्हाई वी शुड साइन अ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट विद यूरोपियन यूनियन। नाउ कम टू पेज नंबर 13 एंड यहाँ पर जो हमारी न्यूज़ है दैट इज़ रिलेटेड टू प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया, एंड जो बहुत सारी जर्नलिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का जो डिसीजन था कि गवर्नमेंट ने जो कर्ब लगाया है मीडिया के ऊपर जम्मू कश्मीर में वो सही है, उसे स्टैंड को अपोज किया है एंड उन्होंने अर्ज किया है कि मीडिया के ऊपर जो कर्ब है जम्मू कश्मीर में उसको खत्म किया जाना चाहिए। हम प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, कैसी बॉडी है, स्टैचुरी बॉडी है, किस पर्पज के लिए बनाई गई थी, टू गवर्न द कंडक्ट ऑफ प्रिंट मीडिया, किस एक्ट के बाद इसको स्टैचुरी बॉडी का स्टेटस मिला है, प्रेस काउंसिल एक्ट ऑफ 1978, ठीक है। एंड इसका जो बेसिक काम है वो ये है कि अगर प्रेस किसी एथिकल इशू को वायलेट करता है तो उसको ऊपर फैसला दे, एंड अगर प्रेस की फ्रीडम के ऊपर कोई कर्ब आता है या प्रेस की फ्रीडम को रोका जाता है तो उसके ऊपर फैसला दिया जाए। अब इसमें जो है इसकी जो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया में 28 मेंबर्स होते हैं, 20 मेंबर्स आर फ्रॉम द प्रेस, 5 आर नॉमिनेटेड फ्रॉम द 2 हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट एंड 3 रिप्रेजेंट कल्चरल लिटरेरी एंड लीगल फील्ड। तो ये ध्यान रखेंगे यहां पर हम लोग प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के बारे में। नाउ कम टू द नेक्स्ट न्यूज एंड नेक्स्ट न्यूज इज रिलेटेड टू पाकिस्तान एंड पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने बंदर घुड़की फिर से दी है कि दोनों के दोनों जो हमारे नेशंस हैं वो न्यूक्लियर नेशंस हैं एंड अगर वॉर हुआ तो सबके लिए नुकसानदायक होगा, तो कौन कह रहा है वॉर करने को, वॉर मत करिए, ठीक है। तो यहां पर इससे रिलेटेड ये सारी की सारी न्यूज है एंड ही हैज सेड कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने हिस्टोरिक ब्लंडर किया है बाई चेंजिंग द स्टेटस ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एंड अब प्राइम पाकिस्तान को क्योंकि किसी भी देश से सपोर्ट नहीं मिल रहा है यूनाइटेड स्टेट्स का, तो वैसे भी भरोसा नहीं किया जा सकता, वो अपने हिसाब से काम करते हैं। इसके अलावा जो इस्लामिक कंट्रीज हैं यूएई, सऊदी अरेबिया, जहां से उसे उम्मीद थी कि उसे थोड़ी बहुत मदद मिल जाएगी, उन कंट्रीज ने भी बोला है कि इंडिया का इंटरनल मैटर है या सोवरेन इशू है, सो पाकिस्तान इज नॉट गेटिंग सपोर्ट एंड उस फ्रस्ट्रेशन में ये सारे कुछ बकवास जो है वो प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं। अब यहां पर उन्होंने एक फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो कमेटी है उसकी रिकमेंडेशन को सॉल्व करने के लिए एक कमेटी बनाने की बात की है, तो हम लोग फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में देख लेते हैं ये कैसी बॉडी है। इट इज एन इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, कब बनी थी, 1989 में बनी थी। इसके दो बेसिक पर्पजेस है, टू कॉम्बेट मनी लॉन्ड्रिंग एंड टू कॉम्बेट टेररिज्म फाइनेंसिंग। हेडक्वार्टर कहां है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का, पेरिस में, एंड इसमें 37 मेंबर्स हैं एंड इट हैज इंक्लूडेड पाकिस्तान इन इट्स ग्रे लिस्ट। तो पहली बार में जब वार्निंग देता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स तब ग्रे लिस्ट में इंक्लूड करता है, आफ्टर दैट अगर आप बात नहीं मानते हैं देन यू वुड बी इंक्लूडेड इन द ब्लैक लिस्ट। ब्लैक लिस्ट में जाने के बाद क्या होता है कि जैसे जो इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है लाइक इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड या वर्ल्ड बैंक, यहां से आपको लोन लेने में बहुत दिक्कत होगी, वो जो है वो लोन नहीं प्रोवाइड करते। एट द सेम टाइम सेवरल सैंक्शंस आर इम्पोज, बहुत सारे सैंक्शंस लगाए जाते हैं एंड पाकिस्तान के ऊपर उम्मीद की जा रही है कि अभी ब्लैकलिस्ट इसको किया जाएगा। तो ये ध्यान रखेंगे यहां पर हम लोग फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एंड पाकिस्तान की बकवास बातें। नाउ कम टू द बिजनेस पेज एंड बिजनेस पेज में जो एक इंपॉर्टेंट न्यूज है दैट इज रिलेटेड टू रूपी डिप्रिशिएशन। तो रूपी का जो डिप्रिशिएशन देखा जा रहा है, रूपी हैज ब्रीच्ड $72 मार्क, तो इसके कारण इसके जो बहुत सारे फैक्टर्स हैं इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल फैक्टर्स आर देयर। एक्सटर्नल फैक्टर्स में यूएस चाइना का ट्रेड वॉर, इसके अलावा जो चाइना करेंसी मैनिपुलेशन कर रहा है उस कारण से भी, एंड यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होने वाली बात नहीं है बिकॉज जो और इमर्जिंग इकोनॉमीज हैं वो भी डॉलर के कंपेरिजन में वीकेंड हुई है, ठीक है। तो ये इस न्यूज को एक चीज ध्यान रखिएगा कि रूपी हैज डिप्रिशिएटेड। नाउ कम टू द नेक्स्ट न्यूज एंड यहां पर हमारी न्यूज है दैट इज रिलेटेड टू फॉरेक्स रिजर्व एंड आरबीआई के जो डिप्टी गवर्नर हैं बीपी कानून को, उन्होंने बोला है कि जो इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं दे आर नॉट बिकॉज ऑफ एक्सपोर्ट सरप्लस, वो एक्सपोर्ट सरप्लस की वजह से नहीं है, रेदर दे आर बिकॉज ऑफ बोरोड नेचर है, ठीक है। तो फॉरेक्स रिजर्व में हमारे क्या क्या इंक्लूड होता है वो देख लेते हैं, गोल्ड रिजर्व, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, फॉरेन करेंसी एसेट्स एंड इंडियाज रिजर्व पोजिशन विद द इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड। तो ये ध्यान रखेंगे यहाँ पर हम लोग फॉरेक्स रिजर्व्स के बारे में। तो ये था आज का न्यूज़ डिस्कशन, जो क्वेश्चंस पूछे थे आपसे उनको डिस्कस कर लिया जाए।
सो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है पासिंग ऑफ द फाइनेंस बिल, दिस कंक्लूड्स द एनेक्टमेंट ऑफ द बजट। सेकेंड क्वेश्चन का आंसर है गवर्नर, इन द केस ऑफ एंटी डिफेक्शन स्पीकर डिसाइड करता है, लेकिन इन ऑल अदर केसेस डिसीजन रिगार्डिंग डिस्क्वालिफिकेशन इज टेकन बाय द गवर्नर। द टर्म 9-line इज रिलेटेड टू लाइन यूज बाय चाइना टू डिमार्केट इट्स क्लेम इन द साउथ चाइना सी। सो दैट्स ऑल फ्रॉम अवर साइड, आई होप यू लाइक दिस डिस्कशन, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे, प्लीज डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब द एग्जाम्स मेड सिंपल, थैंक यू एंड हैव अ ग्रेट डे अहेड।